एक ऊंचे बरगद के पेड़ पर एक तोते का परिवार रहता था, लेकिन नीचे गहरी खाई होने के कारण वह जगह खतरनाक भी थी। कुछ दिनों में तोते ने 3 अंडे दिए और समय बीतने के साथ उनमें से 3 प्यारे बच्चे निकल आए। तोता अपने बच्चों से बहुत प्यार करता था और हर दिन उनके लिए ताजे फल लाता था। एक दिन तोता फल लाने गया हुआ था, तभी तेज हवा और बारिश आने लगी। तूफान में घोंसले की एक डाली टूट गई और एक नन्हा बच्चा खाई में गिर गया। जब तोता वापस आया तो एक बच्चा गायब था। बाकी बच्चे कांपते हुए माँ को सब बताते हैं। तोता पूरे जंगल में अपने बच्चे को ढूंढता है, लेकिन वह नहीं मिलता। अंत में तोता दुखी होकर आसमान की ओर देखकर रो पड़ता है। पर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं